छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पदस्पर्शाने पावन झालेले गड दुर्ग अतिक्रमण मुक्त करण्याचा निर्धार करा नितीन शिंदे हिंदू एकता आंदोलन महाराष्ट्रातील सातारा जिल्ह्यात प्रतापगडाच्या पायथ्याशी अफजलखानाच्या थडग्याभोवती अवैध दर्ग्याचं बांधकाम करण्यात आलं होतं त्याखेरीज एकोणीस खोल्या ही दर्गा परिसरात बांधण्यात आल्या होत्या या दर्ग्यामध्ये महागड्या काचेच्या हंड्या लावण्यात आल्या होत्या तसेच मोठ्या प्रमाणात सुशोभीकरण करण्यात आले होते आतंकवाद कशा प्रकारे संपवावा लागतो हे छत्रपती शिवाजी महाराजांनी ज्या गडावर अफजलखानाचा वध करून दाखवून दिले त्याच गडावर असे अतिक्रमण होणे हे संतापजनक होते या विरोधात मी दोन हजार एकमध्ये महाराष्ट्र विधान परिषदेत आवाज उठवला तसेच श्री शिवप्रताप भूमिमुक्त आंदोलन चालू केले यात हिंदू जनजागृती समितीसह विविध हिंदुत्वनिष्ठ संघटनांचा समावेश होता आंदोलन चालू झाल्यावर तीन वेळा उच्च न्यायालयाने आदेश देऊन सुद्धा काँग्रेसच्या कार्यकाळात हे अवैध बांधकाम पाडण्यात आलं नाही राज्यात भाजप शिवसेनेचे हिंदुत्वनिष्ठ शासन आल्यावर वनमंत्री सुधीर मुनगंटीवार यांच्याकडे आम्ही सातत्यानं पाठपुरावा केला शेवटी दहा डिसेंबर दोन हजार तेवीस या दिनांकानुसार असलेल्या शिवप्रताप दिनाच्या दिवशी हे अतिक्रमण तोडण्यात आले प्रकारे पुढील काळात छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पदस्पर्शाने पावन झालेले गडदुर्गे अतिक्रमण मुक्त करण्याचा निर्धार करूया असे आवाहन हिंदू एकता आंदोलनाचे प्रदेशाध्यक्ष आणि माजी आमदार श्री नितीन शिंदे यांनी व्यक्त केले ते महाराष्ट्रातील प्रतापगड आणि विशाळगड येथील अतिक्रमण हटवण्याच्या संदर्भात केलेले प्रयत्न यावर बोलत होते महाराष्ट्र जो सातारा जिल्हा नाम का एक जिल्हा आहे प्रतापगढ़ का एक नाम का एक गढ़ है किला है वो किले के नीचे छत्रपति शिवाजी महाराज ने उनके जीवन का सबसे बड़ा प्रताप किया उसका नाम है शिव प्रताप अफजल खान का वध करके उसकी और उसका अंगरक्षक सैयद बंडा वो दोनों की कबर उन्ह वहाँ बना दी शिव प्रताप यानी इस्लामी दहशतवाद कैसा मिटाने का ये संपूर्ण दुनिया को बताने वाला वो प्रताप गढ़ जिहादियों ने कुछ इस्लामिक गुंडों ने वहाँ उस कब्र का निर्माण दरगाह में और दरगाह का निर्माण मस्जिद में किया था और विधान परिषद में अठहत्तर विधायक वहाँ काम करते हैं एक ही अमदार ने एक ही विधायक ने उस पर आवाज उठाने का प्रयत्न नहीं किया कोशिश नहीं की 2001 को हिंदुत्ववादी संगठन की मांग को लेकर मैंने ज, वो विधायक मैंने विधान परिषद में आवाज उठाया एक बार एक साथ मैं वहां विधिमंडल में लड़ाई लड़ रहा था लेकिन रोड पर की लड़ाई लड़ने के लिए श्री शिव प्रताप भूमि मुक्ति आंदोलन का नाम का एक बड़ा आंदोलन महाराष्ट्र में खड़ा किया उसमें भारतीय जनता पार्टी शिवसेना राष्ट्रीय सहयोग संघ विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल हिंदू जन जागृति सभी को लेकर हम वहां पहुंचे चंदी के दरवाजे लगाए हैं पाकिस्तान से वहां वो दो, ने, दो, दो थड़गे है, कबर है कबर पर मकमली गलफ वो, हाँ वो कौन है चढ़ाने वाले मुंबई के बड़े ग्लैंग तीन बार सरकार ने हाईकोर्ट ने आदेश दिए थे सुनील जी कि वो तोड़ दो ये जो बांधकाम है वो ओन खाते के जमीन पर है वो बेकायदा है उसको तोड़ दो तर, मुस्लिम के मतों के लिए कांग्रेस की सरकार उस वक्त तोड़ नहीं रही थी। हमारे भाग्य से महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना की सरकार आई और उसमें वन मंत्री पर्यावरण मंत्री बन गए सुधीर जी मुनगंटीवार सुधीर जी मुनगंटीवार को जाके हम मिले और वो सब हाईकोर्ट ने आदेश दिया है वन खाते के जमीन पर जो अतिक्रमण है वो निकाल दो तो। तो सुधीर मुनगंटवार को हमने मांग की आजाद मैदान पर जाकर आंदोलन किया उस वक्त अभय हिंदू जान जागृति का आंदोलन चल रहा था मस्जिद पर के भोंगे निकालो करके उस वक्त जाके हमने वो आंदोलन किया सुधीर मुंडेवार नामदार को हमने जाके निवेदन दिया और सुधीर मुनगंटेवार ने तुरंत वो वन खाके के जमीन पर जो अतिक्रमण किया है वो तोड़ने का आदेश दिया मैं अभिमान से आपको गर्व से कहता हूं कि दा, दस दिसंबर 2023 को उस दिन तारीख पे तारीख से शिव प्रताप दिन आता है। उस दिन सरकार ने आदेश निकाला और बुलडोजर लगा के हजरत सैयद मोहम्मद अब्दुल खान नाम का दरगाह हटा दिया उध्वस्त कर दिया ब्यूरो रिपोर्ट एस बी एन मराठी सतारा